और भाई ये तो कमाल की चीज है गिलोय। ये जोड़ों का खतरनाक दर्द भी अच्छा करती है। ये हमें प्रयोग से पता लगा, शास्त्रों में ज्यादा संकेत नहीं है, इतना ही है कि त्रिदोष नाशक है। इससे सर्दी जुकाम बुखार तो कितना ही भयंकर हो, कफ कोल्ड, जिनको हर 2-3 महीने में बुखार होता था, ऐसे बेटों को बेटियों को, छोटी उम्र वाले बड़ी उम्र वालों को हमने प्रयोग किया। बहुत से बच्चे 2-3 महीने के बाद सर्दी जुकाम बुखार इन्फेक्शन, बहुत बुरा हाल रहता था। इम्यूनिटी इतनी बढ़ जाती है, सर्दी जुकाम बुखार कफ रोगों की औषधि है। और ये वात रोग की औषधि है। मैंने देखा कितने लोगों के ऊपर प्रयोग किया। ये मोटापा भी अच्छा होता है इससे, शुगर भी अच्छी होती है इससे, प्लेटलेट भी अच्छे होते हैं इससे, और जोड़ों का दर्द भी ठीक हो जाता है इससे। जोड़ों के दर्द के लिए इससे बेहतर कुछ भी नहीं। ये बताया करो लोगों को। ये तो घर में तुलसी, ये तो ऐसे डंडी लगा रखी है, देखो ये ऐसी इतनी सी डंडी लगा दो, उसमें थोड़ी देर में ऐसे ये पत्ते आ जाते हैं। अभी बरसात में पूरे हिंदुस्तान भर में लगाओ। हम तो हर महीने कई सौ क्विंटल, सैकड़ों क्विंटल इसका प्रयोग करते हैं, टनों में प्रयोग करते हैं गिलोय का। इसकी इतनी डिमांड है, अब तो ये शॉर्ट हो गई है। अभी तो 15 लाख पौधे हमने इसके यहां पर लगाए पहाड़ में, फिर उधर असम में कई जगह हमने प्रयोग किया है। मैं तो कहता हूं पूरे हिंदुस्तान में लोग गिलोय बोएं और हमको सप्लाई करते जाएं। वो ये बहुत अच्छी चीज है। अभी हम पता है हर रोज सैकड़ों टन हम ले लेंगे। 1000 किलो से ज्यादा एलोवेरा रोज, 1000 किलो से। अभी इस साल का हमने प्लान कर रखा है 2000 टन आंवला और 2000 टन एलोवेरा हमको रोज चाहिए, रोज। इसलिए किसानों का भला होगा इन चीजों से। ये विदेशी कंपनियां तो जहर भर भर के दे रही है हम सबको। हम एलोवेरा का जूस बनाते हैं, एलोवेरा का जेल बनाते हैं, एलोवेरा का शैंपू बनाते हैं। अभी उपलब्धि कम हो रही है, नहीं तो अब बाद में तो हम एलोवेरा का इसका कैप्सूल भी बन जाता है। इसके जो पानी है ना, एलोवेरा का जो जूस है, उसको ड्राई करके इसका कैप्सूल भी बन जाता है। सीधा सीधा पियो ना, कैप्सूल महंगा हो जाता है, इसलिए हम तो सीधा सीधा जूस देते हैं। अद्भुत। कुछ चीजों का लोगों को पता ही नहीं था। अब तो करोड़ों लोग सुबह उठ करके आंवला एलोवेरा पीने लग गए। और जब से हमने एक ऐड बनाई थी, वो तो थोड़े दिन चलाई, बाद में ऐड बंद करनी पड़ी। वाह वाह, क्या बात है, 2 घोट की बात है। वो ऐसा चला, वो ऐसा चला कि करोड़ों लोगों ने आंवला एलोवेरा पीना शुरू कर दिया और उनको फायदा हुआ। तो अब तो जैसे कहते हैं ना, आंवला एलोवेरा का जूस तो पतंजलि का ब्लैक में बिकता है। मने लोग ढूंढते रहते, जैसे आया वो 5-5 बोतल अपने घर में रख लेते, बोले पता नहीं दोबारा कब मिलेगा। ऐसी हालत रहती है। इतना फायदा होता है।